जब हम सोते समय सांस लेते हैं उस समय एयर विंड पाइप से होकर लंग्स में जाती है। इस पैथवे का सबसे पतला हिस्सा गर्दन के पीछे होता है और जब हम जाग रहे होते हैं तो मसल इस पैथवे को चौड़ा बनाए रखती है, लेकिन जब हम सो रहे होते हैं तो मसल रिलैक्स हो जाने के कारण यह पैथवे पतली हो जाती है, जिसके कारण अंदर आ रही हवा गले में वाइब्रेशन क्रिएट करने लगती है और यही कारण होता है खराटे लेने का। कुछ लोगों के गले की मसल इतनी ज़्यादा बंद हो जाती है कि उस पैथवे को पूरी तरह से बंद कर देती है और हवा जरा भी अंदर नहीं जा पाती। ऐसा होने पर हमारा ब्रेन उन मसल्स को एक सिग्नल भेजता है जिससे एयरवेज खुल सके। इस सिग्नल के कारण मसल दोबारा रिएक्टिवेट हो जाती है और पैथवे चौड़ा हो जाता है, जिससे हवा अंदर जाने लगती है। इस डिसऑर्डर को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहा जाता है। इस डिसऑर्डर को आप रोजाना योग प्राणायाम करके ठीक कर सकते हैं।